नया वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने सब्सक्राइबर्स फ्रेंड्स को शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। काफ़ी कम टाइम पे उन्होंने मुझे काफ़ी आगे बढ़ा दिया है और 1000 सब्सक्राइबर से भी हम अभी आगे बढ़ चुके हैं। धीरे धीरे अब में शायद और भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हो जाए। और मैंने एक चीज़ नोटिस की कि अपने नॉन सब्सक्राइबर्स मेंबर्स बहुत ही ज़्यादा है। वो नॉन सब्सक्राइबर्स मेंबर्स अब हमारे वीडियो तो देखते हैं, पसंद करते हैं, लाइक्स भी आते हैं। उल्टा मेरे सब्सक्राइबर्स से ज़्यादा लाइक हो चुके हैं कुछ वीडियो में, जैसे MRF वर्सेस सीएट टायर अभी ऑलमोस्ट 70,000 व्यूज़ हो चुका है, 300 प्लस लाइक्स हो चुके हैं। तो मेरा ऐसे व्यूवर्स से इतना ही बोलना है यार, सब्सक्राइब का बटन दबा दो, फ्री है। अगर आपको सच्ची में मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब का बटन दबाना तो बनता है यार। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाते वो लाल बटन तो दे तरफ जल्दी से दबाओ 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 दबाओ। और चलो नया वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू द वन मोर एपिसोड ऑफ सोनानो। तो आज का टॉपिक कुछ और नया सा लेटेस्ट टॉपिक मैं आपके लिए ले आया हूँ, जैसे कि CNG LPG व्हीकल्स, जैसे कि अपनी CNG और LPG 4 व्हीलर्स आते हैं, उसमें कौन सा इंजन ऑयल यूज़ किया जाए। तो इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले इंट्रो तो बनता है यार। सो लेट्स प्ले द इंट्रो फर्स्ट। हाँ जी दोस्त, तो आज का टॉपिक जैसे आप सबको पता ही है, CNG और LPG व्हीकल्स में ऑयल कौन सा यूज़ किया जाए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि उसमें इंजन कौन सा होता है। तो इंजन अपना नॉर्मली ऐसी गाड़ियों में हमेशा पेट्रोल इंजन ही होता है। कुछ CNG के लिए स्पेशल इंजन नहीं बनाया जाता, LPG के लिए स्पेशल इंजन नहीं बनता है। तो जो अपना रेगुलर पेट्रोल इंजन होता है तो उसी में वो CNG टिट फिट करते वो CNG गाड़ी बन जाती है। इसी तरह LPG का भी होता है। जो अपना नॉर्मल LPG जो पेट्रोल इंजन होता है उसमें LPG टिट फिट करते अरे इट्स अ LPG व्हीकल। सो इसके लिए स्पेशल इंजन ऑयल आता है ऐसा कुछ नहीं है। सो रेगुलरली जो अपना पेट्रोल ऑयल रहता है, जैसे कि 20-50 हो गया या 20-40 हो गया, या API SL ग्रेड में जो कॉमनली यूज़ होता है API SL। तो ऐसे जो भी प्रोडक्ट्स है पेट्रोल इंजन के लिए जो रेगुलर यूज़ होते हैं, मेरे ख्याल से तो सबसे बढ़िया जो मुझे लगता है 20W50, क्योंकि उसमें जो टेम्परेचर है 20 डिग्री से लेते 50 डिग्री तक दिया गया है। तो इस तरह आप इवन विंटर्स में, समर्स में, रेनी में वो ऑयल बढ़िया से यूज़ हो सकता है। मैं अपनी खुद का जो मेरा पेट्रोल इंजन है अपना इटो, मेरे पास मारुति इटो है, तो उसमें मैं 20-50 यूज़ करता हूँ। अब 20-50 चाहिए तो आप भी यूज़ कर सकते हो, या किसी भी पेट्रोल इंजन ऑयल के लिए जा अगर CNG या LPG गाड़ियों में यूज़ करना है आप तो इंजन ऑयल, तो हमेशा पेट्रोल इंजन ऑयल जो भी रहता है तो वो आप यूज़ कर सकते हो। या स्पेशली CNG ऑयल करते ऐसा टर्म कुछ नहीं है, या स्पेशली CNG इंजन भी ऐसा टर्म कुछ नहीं है, अभी तक ऐसा कुछ नहीं है। तो जो रेगुलर पेट्रोल इंजन में CNG आप गैस सप्लाई करते हो तो वो पेट्रोल इंजन ही होता है, तो उसमें पेट्रोल इंजन ऑयल ही जाएगा। सो आप API SL ग्रेड में, API SN ग्रेड में किसी भी ब्रांडेड कंपनी का ऑयल ले सकते हो, ज़रूरी नहीं है। ये देखो अभी ऑयल तो जानने का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है उसका ग्रेड। तो API SL, ठीक है, L से अच्छा M है, M से अच्छा N है। जिसने ये तरह कर लिया, मतलब जिसको ग्रेड की समझ आ गई, वो इजीली अपना ऑयल चूज़ कर सकता है। इवन डीजल इंजन के लिए स्पेसिफिक ग्रेड दिए जाते हैं, जैसे कि CF4, CI4, CH4। तो ऐसे काफ़ी अलग ग्रेड, अपना अलग ग्रेड के ऑयल आते हैं। जिसने ये तरह कर लिया ना, API SL, SN,
तो उसके लिए ऑयल खरीदना मतलब ऐसे बच्चों का दिल हो जाएगा, मतलब काफ़ी इजी तरीका है। तो ये मैं अपने हर वीडियो में देता हूँ, इस वीडियो में भी यही कहूँगा मैं, अगर आप अपने गाड़ियों के लिए जितना बेहतर, जैसे कि SL SM M के बाद N है, जितना बेहतर ऑयल लो दे, SN भी ले लो दे। अभी तक टॉप मोस्ट SN चालू है, SN के बाद अभी तक ऑयल नहीं आया, तो SL भी मिल रहा है आप तो भी सफिशेंट है। L के बाद M मिला तो भी ठीक है, M नहीं N मिला तो भी बहुत ही बढ़िया है। तो और अगर आप तो इसी दौरान अगर अपनी CNG व्हीकल में सिंथेटिक ऑयल डालना है तो आप वो भी काम कर सकते हो, पर सिंथेटिक ऑयल मेरे हिसाब से ज़्यादातर यूज़ होता है अपना ठंडियों के सीज़न में, जैसे कि अपना जहाँ पे टेम्परेचर लो होता है, जैसे कि 0 डिग्री 5 डिग्री 10 डिग्री, अगर ये टेम्परेचर आपके एरिया में है तो ही आप सिंथेटिक ऑयल के लिए जाना, वरना ज़रूरी नहीं होता है कि आपने हर गाड़ियों में सिंथेटिक ऑयल डालना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप मुंबई में रहते हो, मुंबई का नॉमिनल टेम्परेचर आप तो पता ही है 25 to 45 डिग्री के आसपास चलता है। 45 से ऊपर तभी जाने नहीं वाला और 25 से नीचे तो जाने नहीं वाला है। तो वहाँ पे आप तो 20-50 सफिशेंट है, आप वो यूज़ कर लेना, या ऐसा तो ये 20-40 आता है, या आपके हिसाब से 5W30 5W40 वो भी सफिशेंट है। अदेन अगर आप किसी जम्मू कश्मीर शिमला ठंडी वाले सीजन एरिया में रहते हो, वहाँ पे ठंडी ज़्यादा होती है, तो उस दौरान आप सिंथेटिक ऑयल यूज़ करो, जैसे कि 5W30 सफिशेंट है, इवन 0W30 0W40 और 0W50 भी आता है। वो अब आपके एरिया में टेम्परेचर किस तरह डिफर करता है वो हिसाब से आप ऑयल खरीद लेना। बाकी जो ड्रेन पीरियड रहता है वो ड्रेन पीरियड ऑयल के ग्रेड पे डिपेंड होता है। कोई ऑयल 15,000 किलोमीटर चलता है, कोई 10 भी चलता है, और कोई ऑयल तो 7,000 किलोमीटर भी चलता है। तो जो भी आप ब्रांडेड कंपनी का खरीद रहे हो उसके ऊपर तभी भी मेंशन रहता है, अगर मेंशन नहीं है तो आप अपने ग्रेड से पता कर सकते हो कि ये इसका ड्रेन पीरियड कितना हो, या तो फिर आपके जो गाड़ी मैन्युफैक्चर है उसका जो पैम्पलेट देता है, बुक देता है, सर्विस बुक, तो उसमें भी मेंशन रहता है कि वहाँ पे 10,000 किलोमीटर पे ऑयल बदलना है या 15,000 किलोमीटर पे ऑयल बदलना है। और अगर आप बढ़िया प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो तो इवन वो हिसाब से आप अपना ऑयल चेंज कर सकते हो। पर मेरा रिकमेंडेशन ये है, अगर आप भले कितना भी अच्छा ऑयल क्यों नहीं यूज़ करो, 15,000 किलोमीटर पे बदल ही दो यार, क्योंकि वो क्या होता है वहाँ पे ऑयल जमा होते, स्लज जमा होते, वो ज़्यादा होता चलता है और वो अपने गाड़ी को तकलीफ देना चालू कर देता है। ज़्यादा तकलीफ देने से अच्छा उसको बदल दो, है ना। लॉन्ग ड्रेन पीरियड का ऑयल ना खरीदो तो वो बेटर है। अपना नॉमिनल ड्रेन पीरियड होना चाहिए 15 से 20,000 किलोमीटर, उसमें आप रेगुलरली अपना ऑयल चेंज करो, अपना ध्यान रखो। मतलब क्या, फॉर एग्जांपल आपने एक कपड़ा पहना है, आप कितना दिन यूज़ करोगे, 1 दिन 2 दिन। अगर उसको आपने बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कपड़ा पहना है और उसको 7 दिन भी इस्तेमाल करोगे तो वो धंधा हो गया ना। उससे अच्छा नए नए वेराइटी का कपड़ा पहनो, आप दिखने में भी अच्छे लगोगे, आपकी सेहत, उससे अच्छा नए नए वेराइटी के कपड़े पहनोगे, आप दिखने में भी अच्छे लगोगे और सेहतमंद भी रहोगे। तो इस तरह थोड़ा मेंटालिटी रखो, मतलब आप रेगुलर इंटरवल पे 15,000 किलोमीटर बताते चलो, रेगुलर इंटरवल पे ऑयल चेंज करोगे तो आपके व्हीकल तो तभी भी कोई भी तकलीफ नहीं आएगी, बड़े बड़े खर्चों से बच जाओगे। सो ये था मेरा छोटा सा वीडियो ऑन योर टॉपिक CNG और LPG व्हीकल में कौन सा ऑयल यूज़ किया जाए। और आपने बहुत ही अच्छी तरह हमें सराहा है, हमारे वीडियो काफ़ी पसंद किए जा रहे हैं। और भी अगर आपकी कोई सजेशन हो कि हम अपने वीडियो कैसे बेहतर करें, या आपको क्या चीज़ पसंद आ रही है या क्या चीज़ नहीं पसंद आ रही है हमारे वीडियो में, ये सब बातें हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि हमें अच्छी तरह पता चल सके कि अब हमारी ऑडियंस तो और क्या चाहिए। तो उस तरीके से
उस मतलब आपका सजेशन हमें मिलेगा तो हम थोड़ा और इम्प्रूव होने की कोशिश करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग सोना अनु, वन ऑफ योर फेवरेट चैनल। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, सायोनारा।